ऊपर चिकेन रंधा होती है आमर देसी माछ एटा कि माछ तुड़ी माछ है तुड़ी माछ और चिकेन करी बहुत हार्ड होछु देसी गंजा झोल चुली रे काठ चुली रे राती शीतुआ राती चिकेन झोल मस्त नॉर्मल देसी कुडा हेदिले सिजी जेता तब जत समय में सब तांकर प्लानिंग हैप्पी लोहड़ी छात उपरे भोजी भोजी चिकेन भोजी ठंडा ठंडा मु आज 3 मिनिट भागुतली चिकेन भोजी करी बोली का संगर एकला एकला करी खाइ थान तू मु बने की समझ ली था अच्छा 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 तू नेलिन तो पैसा आइला बड़े झूल भी खाइ ऊपर उड़ दवा आगे तळ बटे मु जान नहीं पूरा निया कौन बार करी प्याज पड़गला यार एटा आईफोन टा मसला पड़गला अदा लक्षण पेस्ट सीताराम बॉस वाला एत्ती लूण टमाटा पकेल टिफिन टा तो आंदो भारी लाग हळदी मुस्लिम भी तो कलर करा है ना तो ताको हळदी अल्प पकेल लूण हल्दी पड़े हो हो ये एसएल मिल एसएल देखे एसएल हमर ऊपर चिकेन रंधा होती है हमर देसी माछ एटा कि माछ तुड़ी माछ है तुड़ी माछ भजा चलती तुड़ी माछ अल्प अल्प पकेली फुटुची छाणी तुड़ी माछ भजा चलती आमर चिरी दिखती ना कौन मझिया मछरे करथिले तुड़ी माछ उजला सेटा भागी जीवन झुलुची तो डोर स्क्रीन रे धूली बने देकी झुलुची किए बांधिला ता भाई सेटा डोर स्क्रीन रे धूली बांधि देछथि झुलुची गला अंबाला गला आड़ो सेटा खसी पड़ियो आवड़े बने दे कौन मजा आ रहा है चाउल बटा हम आमर काली की दोसा हम मटर पड़ी ना मटर आलू तरकारी आउ चकुड़ी आउ छुआटा कांगाड़ी के भाया माछ भाजती खाइए बोली कांगाड़ी हमर चिकेन करी बहुत हार्ड होछु देसी गंजा झोल चुली रे काठ चुली रे राती शीतुआ राती चिकेन झोल मस्त नॉर्मल देसी कुडा हेदिले सिजी जेता तब जत समय में पूरा जंगली देसी पूरा এটা সারা রাসা দিয়ে দিও रासा तो এটা সব খাই मु कोन खाइम पूरा देसी चिकेन तो पूरा चिकन बुला गंजा गाँ जो बुलती गंजा आ भात सुना भात रातिर डिनर आम धनर फिस्ट होता चुली उपर काठ चुली देसी चिकेन रंधा हो गुड़ा है ढोल गुड़ा है भात ठंडा आज गुड़ा एत कहीं भात गुड़ाऊँ पड़ जाऊँ बापा देखिए भल लगे भात गुड़ा भातर एपटे बापा खाऊँ बापा माछ तरकारी दोसा दोसा
ଏଇଟା ବଟର ପକେଇ କଲେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗେ ନା ବଟର ଦେଇଦେଲେ ଉପରେ ଟିକେ ଟିକେ ଦୋସା ମଟର ତରକାରୀ ମଟର ଆଳୁ ତରକାରୀ ଝୁଲରେ ହଁ ରେ ଆମର ସୂତାରେ ବାବୁ ଖାଉଛନ୍ତି ଆଜି ଫାଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ପାଇଁ ପିଠା ଚକୁଳି ଆଉ କ'ଣ ମଟର ତରକାରୀ ନ ଖାଆନ୍ତି ଆଜି ଖାଉଛନ୍ତି ମନ କରିକି ମୋ ପେଟ ଗ୍ୟାଷ୍ଟ୍ରିକ୍ ହେଇଯିବ କୁହନ୍ତି ଆଜି ଖାଉଛନ୍ତି ଭଲ ହେଇଛି ନା ମଟର ତରକାରୀଟା ଭଲ ହେଇଛି ପିଠାଟା ବି ଭଲ ଲାଗୁଛି ବାବା ଏଇଟା ଡେଇଁକି ଭାଙ୍ଗି ହବ ଏଇ ଖଟଟା ଆସ ଆସ ଓ ହଲ୍କମ୍ୟାନ୍ ନା କ'ଣ କହୁଛି ହଲ୍କମ୍ୟାନ୍ ପାୱାର ये हाँ हल्का हाँ हल्का एरम करे इस करे कि चालाक लो बापाटा बापा कहलो जय श्री राम बाबा जय श्री राम हल्क दिस ओह दिस कोलाड मेरा गाना मेरा गन है कहीं से खेलु तू रे खेलु से रे खेलु तू खेलु टिके से रे खेलु आम ना गाँव रू पलि आसचु मो वीडियो किसी करि पार नहीं देह खराब बोली ठंडा है कि बांती फांती भी होता ये करूला आज एबे पलि आसिक गाँव रू पहुँची गलु एठी आ पुओ तारा माछ आनिथिला देखै नहीं आपण मानकु माछ आनिथिला से एक्वेरियमटा घरु नै कि आसिलु आ बनौछि पुओ देखंतु एक्वेरियमटा सब देकी सेलो टॉप देकी बनौछि पूरा चालछि तार तथापि गुटे दिटा आछंती देखि नियंतु एक्वेरियम रख देले देखा आ भल से सब रही तो एक्वेरियम रखिबो मु देखै देबी आपण मानकु अच्छंती केतटा माछ 5-6टा खंडे अच्छंता भितरे अच्छंती 10टा ता भितरे अच्छंती चुई चुई आ दिटा किस सार्क अच्छंती ना कोन सार्क दिटा अच्छंती एक्वेरियम बना चलची म छोटो मेकानिक बनौछि आमर गछ हो गलानी एटा की गछ गद गछ साप गछ गछ माने बंची चंती पानी देकी जाइथिली पूरा अच्छंती मालो दड्डा कि एते कष्ट राति हो गलानी ठंडा भी बहुत जोर लागुच धीरे बाबा धीरे